ਪਾਣੀ ਵਾਲਾ ਖਾਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੈ ठीक है तू आ जा दोनों ले जाओ
ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਕਿਹੜੀ ਲੀਡ ਹੈ? अफजाल भाई हुई मोटर नहीं आ रहा है। वो कल उतार नहीं की थी 200 वाली कल विची तार नाल लगनी सी मैं विची कर दी सी है विची तार नाल लग रही सी वो कर दी सी ਹੈ ਕਿਹੜੀ ਲੀਡ ਹੈ? नहीं कस्टमर ਹੈ कस्टमर नहीं है ਇੱਕ ਕੈਪੈਸਿਟਰ ਦੀ ਤੇ ਦੂਸਰੀ दूसरी रखी कितना टाइम है ਹੈ ਸਟਾਰਟਿੰਗ ਆ आधा घंटा ਹੈ ਰਨਿੰਗ ਆ ਸਟਾਰਟਿੰਗ अदर है ये तार लाना उतना है पखारा है बस होता है बिजली आ गई बिजली बिजली साढ़े दवाई नहीं रही साड़ी में मतलब किस टाइम में रात 1:40 में लाख ਸਟਾਰਟਿੰਗ ਅੰਦਰ ਵਾਲੀ ਵਾਈਂਡਿੰਗ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਨਾ ਕਿ ਬਾਹਰ ਵਾਲੀ ਹੈ? हाँ उस्ताद जी हाँ क्यों ਠੀਕ ਹੈ। कल की कहा फिल्म कल की तुम दूध है वजह कहा लोग कुछ वजह कहा भाई दूध तू ज्यादा मांग और बिल तू पूरा यार माल सारो बिक गो ने यार लगा बिल का ने तुम छेड़ा करो यार घर से तेरा बोलू के 1 रुपये मत करो बकाया